काली खांसी वुपिंग कफ। नमस्कार प्यारे भाइयों बहनों, मैं आज डॉक्टर एस.बी. लोचन आपको एक ऐसे रोग के बारे में जानकारियाँ दूंगा जो बहुत ही परेशान करने वाला और ज़्यादा पुराना व इलाज न करने पर जानलेवा भी हो सकता है। काली खांसी, जिसे हम अपनी भाषा में कुकर खांसी या वुपिंग कफ भी कहते हैं, ये एक संक्रमित रोग है, जीवाणुओं से फैलता है और एक बच्चे से दूसरे को जल्दी पकड़ लेता है। यह रोग ज़्यादा से ज़्यादा 5 वर्ष तक के बच्चों को जल्दी होता है। अतः साथियों, इसका बचाव करना बहुत ज़रूरी है। अतः हमें सरकारी अस्पतालों में इसके बचाव के टीके बच्चों को लगवाने पड़ते हैं। ये टीका सरकारी अस्पतालों में बिल्कुल मुफ्त दिया जाता है। इसका नाम है DPT वैक्सीन। हमें अपने बच्चों को ये टीका जरूर लगवा लेना चाहिए ताकि कई रोगों से बचा जा सके। ये एक संक्रमित रोग है और एक से दूसरे बच्चे में बहुत जल्द फैल जाता है। अतः इस रोग से ग्रस्त बच्चों को अलग कमरे में रखें व उनके कपड़े, बर्तन वगैरह भी अलग रखें। दूसरे बच्चों को उस बच्चों से अलग रखें जिन्हें ये रोग हो गया है, नहीं तो उनको भी ये रोग लग सकता है। रोगग्रस्त बच्चों का कोई खाना, झूठा खाना, दूध, पानी तथा कपड़े, बिस्तर वगैरह निरोग बच्चों को न दे। लक्षण: काली खांसी होने वाले बच्चे को जब खांसी उठती है तो बहुत देर तक खांसता रहता है। शरीर में हल्का बुखार, खांसते खांसते की आवाज़ आती है जैसे कुत्ता भौंकता है। चेहरा व आंखें लाल हो जाती हैं, नाक से व आँखों से पानी गिरता है। खांसते खांसते बच्चा निढाल हो जाता है और कमजोरी बहुत आ जाती है। ये रोग लगभग 100 दिन तक चलता है। कई बार इलाज न होने पर कमजोर बच्चे इस रोग से मर भी जाते हैं। उपचार: प्यारे भाइयों, काली खांसी के आपको ऐसे घरेलू उपचार आज मैं बताऊंगा कि ये कुत्ता खांसी लगातार इलाज करने से रोग बिल्कुल ठीक हो जाता है। काली खांसी वाले बच्चों को 1 या 2 लौंग व मिश्री का चूर्ण बनाकर उसे सौंठ का पाउडर मिलाकर चटाने से खांसी में आराम मिलता है। खांसी वाले बच्चे को उसी का पेशाब 4 पुर्त के कपड़े से छानकर शहद व अदरक का रस मिलाकर चटाने से पिलाने से भी आराम मिलेगा। नंबर 3, तुलसी ड्रॉप की 3-3 बूंद दिन में 3 बार आधा कप गर्म पानी में लगातार 10 दिन तक देने से भी काली खांसी ठीक हो जाती है। नंबर 4, काले बांसे के पत्ते की भस्म बनाकर उसमें 10 गोली वैद्यनाथ लक्ष्मी विलास रस व 10 गोली श्वास कुठार रस पीस कर मिलाने से वह थोड़ी सी फिटकरी ब्रश में मिला ले और 30 पुड़िया बना ले। एक पुड़िया दिन में 3 बार रोजाना चटाने से, शहद में रोजाना चटाने से काली खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी। ये मेरा वायदा है। अतः भाइयों, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें व शेयर करें और घंटी को जरूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक जल्दी पहुंचे। जय हिंद। किसी भी बीमारी की सलाह व इलाज के लिए मुझसे जरूर मिलें। फ़ोन नंबर 94 164 54 099। डॉक्टर एस.बी. लोचन, भूपड़िया वाले।